दोस्तों अगर क्या होगा वॉशिंग मशीन के अंदर छोटे पटाखा से लेकर बड़ा बम तक डाल दिया जाए तो छोटे पटाखा और बड़ा बम को एक एक करके ब्लास्ट किया जाए तो क्या होगा। चलो देखते हैं क्या होता है। पहले तो एक खुली जगह पे वॉशिंग मशीन को लिया जाता है और पहले सबसे छोटे पटाखा को लिया जाता है और लाइटर के सहारे उसमें आग लगवा दिया जाता है और उस छोटे पटाखे को वॉशिंग मशीन के अंदर डाल दिया जाता है और पटाखा भी फूट जाता है, लेकिन वॉशिंग मशीन को कुछ भी डैमेज नहीं होता है। लेकिन उसका दरवाजा खुल जाता है और उसके बाद छोटे से लेकर बड़े बम तक एक एक करके सारे को ब्लास्ट किया जाता है वॉशिंग मशीन के अंदर। लास्ट में आप देख सकते हो वॉशिंग मशीन का हालत क्या हो जाता है।